नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अरुण, इलेक्ट्रीशियन, दिल्ली छतरपुर। आज आप सबके लिए लेके आया हूं पंखा सबसे बेस्ट और सबसे बेस्ट प्राइस में। ये प्राइस है इसका 1300 रुपये और ये कंपनी आप कंपनी देख सकते हैं, एप्सन एप्सन कंपनी का है। 2 साल की वारंटी के साथ है और फुल कॉपर है। और ये हमारे साथ हैं, आप बताइए। जी नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं गुरप्रीत और मेरी दुकान का नाम है मीत इलेक्ट्रॉनिक्स और साड़ी दुकान है 60 फुटा रोड छतरपुर। और इतने आकर विजिट करो और व्हाट्सएप पे भी विजिट करो। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 9911339811। और आप सभी को किसी भी टाइम, आप 24 घंटे भी किसी भी टाइम आप कॉल करते हैं तो आपका सर्विस प्रोवाइड की जाएगी। मैं दिल्ली छतरपुर में रहता हूं और मेरा नाम अरुण कुमार प्रजापति है, जो कि मैं इलेक्ट्रिकल काम करता हूं। और पंखा हुआ, लाइट हो, किसी भी टाइम आप कॉल करेंगे, आपको 2 किलोमीटर की रेंज में सर्विस प्रोवाइड करेंगे। धन्यवाद। बस हो गया, दो हो गया।